चलो गाइस, आज हम सिंपल वेज पुलाव बनाते हैं। सबसे पहले हमने प्याज, आलू और मटर ले लिए। उसमें फिर हमने इसमें जीरा वगैरह डाल के तड़का लगा लिया एंड देन उसके बाद हमने इसमें प्याज, आलू कटे हुए सब डाल के उसको मिक्स कर लिया। उसमें फिर हल्दी, नमक और कोई भी मसाला डाल के ऐड करके एंड देन राइस डाल के उसके बाद हमने लिड को क्लोज़ कर लिया। आफ्टर 2 विज़ल्स हमारे वेज पुलाव बनके तैयार है। हियर इट इज़। थैंक यू।